Assalamualaikum, dear students. Today we will discuss the wave nature of particles and wave particle duality. Wave nature of particle में सबसे पहले हम introduction देखेंगे, इसका explanation, example, and then we will discuss wave particle duality with explanation, and last में very important point, that is principle of complementarity. Principle of complementarity by each और इसको discuss करेंगे. So let's start with the wave nature of the particle according to French scientist de Broglie. अगर आपके पास जो है वो एक लाइट है कि आपके पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो रेडिएशन है वो एज अ वेव और एज अ पार्टिकल बिहेव कर सकती है, तो अकॉर्डिंग टू हिम कि मैटर जो है वो तो सारा का सारा पार्टिकल से बना होता है, तो वो भी एज अ वेव बिहेव करना चाहिए. तो इस कॉन्सेप्ट को उन्होंने एक यहाँ जो है वो फॉर्मूला वेवलेंथ की फॉर्म में कन्वर्ट किया. ही बेसिकली रिलेटेड द वेवलेंथ फॉर द पार्टिकल्स एंड फोटॉन्स. तो उसमें उन्होंने कॉम्पटेंस का जो रिलेशनशिप था फॉर द मोमेंटम ऑफ द फोटॉन्स उसको यूज किया. आपको पता है कि मोमेंटम ऑफ द फोटॉन जो है p इज इक्वल टू h बाय लैम्डा होता है, वेयर h इज अ प्लैंक्स कांस्टेंट एंड लैम्डा इज द वेवलेंथ. क्योंकि कोई भी चीज, कोई वेव, जब कोई चीज एज अ वेव मूव करती है तो हम उसमें जो डिस्प्लेसमेंट होता है वेव्स का वो एज अ वेवलेंथ लेते हैं. वेवलेंथ इज बेसिकली अ डिस्प्लेसमेंट. सो ही कंसिडर्ड कि वेव नेचर अगर हमें मैटर की देखनी है तो उसके लिए हम रिलेट करेंगे इसको फोटॉन के मोमेंटम को. जैसे फोटॉन यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन अगर वेव के तौर पे बिहेव करती है, तो अगर मैटर एज अ वेव बिहेव करे तो वो कैसे होगा. सो बेसिकली ही रिलेटेड द मोमेंटम ऑफ द फोटॉन एंड वेव नेचर ऑफ द पार्टिकल्स. मैटर के अंदर जो है वो वेव नेचर ऑफ द मैटर को उन्होंने जो है वो आपस में रिलेट किया. तो यहाँ पर अगर हम इंटरचेंज करें वेवलेंथ और मोमेंटम को, तो वेवलेंथ यहाँ पे चली जाएगी तो मैथमेटिकली मोमेंटम जो है वो h बाई p आएगा. सो ही कैलकुलेटेड अ न्यू फॉर्मूला फॉर द वेवलेंथ, दैट इज लैम्डा इक्वल टू h बाई p. एंड मैटर को क्योंकि एज अ वेव देखने के लिए रिलेट करना था, तो आपको पता है कि माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट्स में या क्लासिकल जो हमारे पास मैकेनिक्स है, फिजिक्स है, उसके अंदर मोमेंटम ऑफ द पार्टिकल, जो माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल जिन्हें हम देख सकते हैं, तो उसका मोमेंटम m इंटू v होता है. तो जस्ट अगर हम यहाँ पे मोमेंटम p की जगह m टू d पुट कर दें तो ये हमारे पास डी ब्रॉगली वेवलेंथ आ जाती है. उनका जो कॉन्सेप्ट था कि पार्टिकल मैटर को भी ऐसा वेव जो है वो बिहेव करना चाहिए, तो उसके लिए जो वेवलेंथ उन्होंने कैलकुलेट की, इट इज लैम्डा इक्वल टू h बाई mv. दिस वेवलेंथ इज नोन एज डी ब्रॉगली वेवलेंथ. एंड अगर आप इसको इस वेवलेंथ को देखें तो मोमेंटम, इसके रिलेशनशिप के अकॉर्डिंग मोमेंटम जितना बढ़ता जाएगा वेवलेंथ उतनी ही कम होनी चाहिए. तो यहाँ पे हम मैक्रोस्कोपिक और माइक्रोस्कोपिक दोनों पार्टिकल्स के ऊपर इस फॉर्मूला को जो है वो अप्लाई करके देखेंगे और देखेंगे कि दोनों की वेवलेंथ में क्या फर्क पड़ता है. तो यहाँ पे दो एग्जांपल्स हैं आपकी बुक में. इसमें एक मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल यानी कि क्रिकेट बॉल जो आप देख सकते हो, अगर आप एज्यूम करें कि उसका मास जो है वो 0.25 kg है और उसकी स्पीड 20 मीटर पर सेकेंड है, तो इसकी ये जो कैलकुलेशन है यहाँ पे प्लैंक्स कांस्टेंट, मास एंड स्पीड के साथ, तो इसका रिजल्ट आता है 1.3 टू 10⁻³ मीटर. ये वेवलेंथ बहुत ही स्मॉल वेवलेंथ है, बहुत शॉर्टर वेवलेंथ है. तो इतनी शॉर्टर वेवलेंथ जो है वो निग्लिजिबल होती है, हम इसे ऑब्जर्व नहीं कर सकते. यानी कि माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल की वेव नेचर देखने के लिए जो लेंथ है वो हमारे पास, जो वेव्स के लिए जो आपके पास उनकी जो क्रस्ट है या ट्रॉफन के बिटवीन या कंप्रेशन रेट के बिटवीन जो डिस्प्लेसमेंट होता है लैम्डा, वो बहुत ज्यादा कम है. तो वो यहाँ पे हम ऑब्जर्व नहीं कर सकते, बहुत कम शॉर्टर वेवलेंथ आए. तो यहाँ पर अगर हम इसी वेवलेंथ को हम कैलकुलेट करें फॉर द पार्टिकल यानी कि इलेक्ट्रॉन या किसी भी पार्टिकल के लिए अगर अप्लाई करें, तो यहाँ पर हमने एग्जांपल लिया इलेक्ट्रॉन के लिए. इसी डी ब्रॉगली वेवलेंथ को कैलकुलेट करें तो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन हमें पता है 9.1 × 10⁻³ kg है, और टिपिकल स्पीड जो होती है इलेक्ट्रॉन की मैटर के अंदर वो 10⁻⁶ मीटर पर सेकेंड होती है. तो इसका जो रिजल्ट आता है वो 7.3 × 10⁻10 मीटर है. अगर दोनों मैक्रोस्कोपिक और माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल वेवलेंथ को हम कंपेयर करें तो इसमें इलेक्ट्रॉन की वेवलेंथ जो है वो लार्जर है एज कंपेयर टू द वेवलेंथ ऑफ द क्रिकेट बॉल. सो यहाँ पर एक बात जो है वो क्लियर होती है डी ब्रॉगली वेवलेंथ के साथ कि आपकी अगर हम वेव नेचर देखें मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल यानी कि ये जो हमारी मैटर है, अगर हम कहें कि मैटर भी जैसे आपकी कार है, ट्रक है, बस है, बुलेट है, कोई भी चीज अगर हम इन्हें कहेंगे अगर ये एज अ वेव बिहेव करेंगे, तो आपको पता है कि जो चीजें एज अ वेव बिहेव करती हैं, ये हम अपने कॉमन एक्सपेरिमेंट्स पढ़ चुके हैं कि वेव नेचर जो है वो उससे डायफ्रैक्शन देख सकते हैं, हम इंटरफेरेंस देख सकते हैं. तो अगर कोई वेवलेंथ डायफ्रैक्शन या इंटरफेरेंस का फिनोमिना जो है वो देखना हो हमें, तो उसके लिए यहाँ से ये पता चलता है हमें कि मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल की वेवलेंथ इतनी ज्यादा शॉर्टर होती है कि हम उनको डायफ्रैक्ट करते हुए या इंटरफेयर करते हुए नहीं देख सकते.
यानी कि उनकी वेवलेंथ बहुत शॉर्टर होती है। तो डायफ्रैक्शन या इंटरफेरेंस का फिनोमेना देखने के लिए ये सिर्फ हम इसमें देख सकते हैं वेव नेचर, जो कि आपके माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल है, बहुत शॉर्टर पार्टिकल्स के लिए। तो डी ब्रॉगली वेवलेंथ फिनोमेना से ये यहाँ पर प्रूफ होता है कि आपके मैक्रोस्कोपिक पार्टिकल यानी कि जो नेकेड आइज हम देख सकते हैं उनकी वेव नेचर ऑब्जर्व करना मुश्किल है, यानी कि उनको उनके डायफ्रैक्शन या इंटरफेरेंस के फिनोमेना के लिए वो सुइटेबल नहीं है, बल्कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या लाइट या फोटॉन या लाइटर माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल की वेवलेंथ ज्यादा होने की वजह से हम उनकी वेव नेचर को स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे लेक्चर का पार्ट है वेव पार्टिकल ड्यूअलिटी। दिस इज स्पेसिफिकली फॉर द लाइट। इसमें फिजिक्स के अंदर बहुत ज्यादा जो है वो काफी ज्यादा डिस्कशन इसके ऊपर हुई कि इस तरह कैसे पॉसिबल है कि आपकी लाइट एज अ वेव भी बिहेव करती है और एज अ पार्टिकल भी। तो ये जो फिनोमेना है वेव पार्टिकल ड्यूअलिटी का, इसका मीनिंग ये है कि हमारी जो लाइट है उसकी डबल नेचर है। लाइट कभी एज अ वेव यानी कि कंटिन्यूअस फॉर्म में चलती हुई नजर आती है, और कभी एज अ पार्टिकल सिंगल फोटॉन या डिस्क्रीट जो सिंगल एक क्वांटा होता है, बंडल ऑफ एनर्जी की फाइंडिंग जब वो हमें फील होती है तो हम कहते हैं कि वेव एज अ पार्टिकल बिहेव कर रही है। अगर आपको कोई लाइट ऐसे कंटिन्यूसली चलते हुए नजर आए, कंटिन्यूस फॉर्म में मूव करे, तो वो कहते हैं हम कि अभी हमारी लाइट एज अ वेव बिहेव कर रही है। तो ये दो थेरीज के अंदर आती है दोनों कॉन्सेप्ट, जिसमें आपको लाइट को जिन एक्सपेरिमेंट्स के रिजल्ट में लाइट कंटिन्यूस चलते हुए नजर आती है या वो फिनोमेना जो है वो वेव थेरी के अंदर आते हैं, जिनके बहुत फेमस रिजल्ट्स हैं। एक तो इंटरफेरेंस यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट में हम देख चुके हैं, एंड सेकंड इसका डायफ्रैक्शन। तो ये वेव थ्योरी जो है उसके अकॉर्डिंग ये था कि आपके पास लाइट जो है वो वेव नेचर एक्सिबिट करती है, यानी कि कंटिन्यूसली मूव करती है। तो अगर आप किसी लाइट या रेडिएशन के रास्ते में डायफ्रैक्शन ग्रेटिंग, जो कि जिसमें नंबर ऑफ लाइंस रूल्ड होती है, छोटे छोटे उसमें सुराख होते हैं, उस ग्रेटिंग को आप एलिमिनेट करें लाइट से, तो वो छोटे छोटे होल्स से लाइट जब आउट आती है तो वो बेंड करती है अराउंड दैट कॉर्नर्स, तो उसे हम बोलते हैं कि डायफ्रैक्शन है। सिमिलरली अगर आप जो है वो कोई किसी भी सिंगल शीट में होल करके उसमें से लाइट एलिमिनेट करवाएं, तो वो इंटरफेरेंस का फिनोमेना हम उसे ऑब्जर्व करते हैं, और उसमें कंटिन्यूसली लाइट आउट हो रही होती है और हम डायफ्रैक्शन या इंटरफेरेंस का फिनोमेना ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो जो फिनोमेना आपके डायफ्रैक्शन या इंटरफेरेंस प्रिडिक्ट करते हैं वो वेव नेचर को लाइट की शो करते हैं। बट क्वांटम थ्योरी के अकॉर्डिंग अगर आप किसी मेटल सरफेस के ऊपर लाइट को फॉल करें तो उसमें कोई होल्स वगैरह तो होते नहीं, जस्ट स्मूथ मेटल सरफेस के ऊपर जब लाइट फॉल करती है तो उस मेटल सरफेस के अंदर से वो उसके इलेक्ट्रॉन्स को नॉक आउट करती है और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का फिनोमेना होता है, सिमिलरली क्वांटम इफेक्ट। तो अंडर द क्वांटम थ्योरी एनर्जी या क्वांटा की फॉर्म में भी एनर्जी जो है वो आपके मेट आउट होती है। तो यहाँ पर इन दो थ्योरीज को देखते हुए हम इस यहाँ पर आप इसे माइंड ये कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए आपके, ये बेसिक डिफरेंस क्या है वेव एंड क्वांटम। जस्ट एक्चुअली यहाँ पर इंटरएक्शन का डिफरेंस है। लाइट सिमिलर चीज है, सेम चीज है, लेकिन साइमल्टेनियसली वो कभी भी वेव और आपके पास पार्टिकल नहीं हो सकती। आपकी लाइट जो है वो एक सिंगल फिनोमेना आपको शो करेगी, या तो वो आपको एज अ वेव बिहेव करके दिखाएगी या एज अ पार्टिकल। तो ये आप इस पे आपने बस अपने माइंड में ये रखना है कि बेसिकली डिपेंड्स अपॉन द इंटरएक्शन ऑफ लाइट, यानी कि ये लाइट के इंटरएक्शन पे डिपेंड करती है कि वो वेव नेचर शो करेगी या वो अपनी पार्टिकल। अगर वेव नेचर शो करेगी तो आपको पता है कि डायफ्रैक्शन या इंटरफेरेंस का फिनोमेना करेगी, लेकिन लाइट को अगर आप मेटल के साथ इंटरेक्ट करवा दे डायफ्रैक्शन ग्रेटिंग या डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट को छोड़ के, तो वो पार्टिकल बन जाएगी। तो दोनों थ्योरीज जो है एक दूसरे के बिल्कुल उलट हैं, उसमें एक में कंटिन्यूअस मूवमेंट है, एक में डिस्क्रीट पैकेट, लेकिन दोनों थ्योरीज जो है वो रिजेक्ट नहीं की जा सकती ऑन द बेसिस ऑफ एक्सपेरिमेंटल फैक्ट्स एंड रिजल्ट, बिकॉज दोनों के रिजल्ट्स जो हैं वो एक्सपेरिमेंटली प्रूव थे। तो यहाँ पर आपके पास इस एक्सप्लेनेशन को जो है वो एक्सेप्ट कर लिया गया काफी ज्यादा एक्सपेरिमेंट्स के बाद, क्योंकि दोनों जो नेचर्स हैं वो एक्सपेरिमेंटली प्रूव्ड हैं कि समटाइम आपकी लाइट एज अ वेव बिहेव करती है और समटाइम एज अ पार्टिकल बिहेव करती है। और इसकी वेव नेचर को प्रूव किया जेपी थॉमसन ने, इसी तरह जे थॉमसन और इस तरह डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स में वेव नेचर भी आपके पार्टिकल्स की जो है वो प्रूव हो चुकी है। तो लास्ट में हम यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट देखेंगे, दैट इज द प्रिंसिपल ऑफ कॉम्प्लीमेंटैरिटी दैट वाज स्टेटेड बाय द नील्स बोहर। उन्होंने इसको हेल्प किया अंडरस्टैंड करने में, ये जो कंफ्यूजन थी कि आपके पास वेव नेचर और पार्टिकल नेचर, तो ही स्टेटेड दैट इट इज इम्पॉसिबल to observe simultaneously wave nature and particle nature of the light, यानी कि ये impossible है कि light to be a particle or a wave at the same time. So he stated that the wave and particle models of either matter or radiation complement each other, कि दोनों complement करें तो हम इनको समझ सकते हैं, मतलब कि आप अलग अलग अंडरस्टैंड करें। अगर आप वेव नेचर को अलग से देखेंगे और पार्टिकल नेचर को, तो आप इसे इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो अकॉर्डिंग टू दिस प्रिंसिपल आप
एक साथ साइमल्टेनियसली नहीं बता सकते कि लाइट इस वक्त वेव है या पार्टिकल है। तो दोनों को अलग अलग देखा जाए तो जस्टिफाइड है दोनों फिनोमिना, लाइट दोनों तरह से बिहेव करती है। सो दिस वाज द प्रिंसिपल ऑफ कॉम्प्लीमेंटारिटी। बाय नील्स बोहर के कॉम्प्लीमेंट करें दोनों थ्योरीज, एक दूसरे को दोनों एम्फेसाइज करें एक दूसरे की रिलेशनशिप को, उसको अंडरस्टैंड हम उनके रिस्पेक्ट से करेंगे, अलग अलग देखेंगे तो ही हमें समझ आएगा। आई होप स्टूडेंट्स आपको समझ आया होगा लेक्चर। थैंक यू सो मच।